दोस्तों हम सभी लोग बचपन से किताबों में और बड़े बुजुर्गों के द्वारा यह सुनते और पढ़ते चले आ रहे हैं कि वृक्षों की कटाई नहीं करनी चाहिए। यदि हम वृक्षों की कटाई करना भी चाहते हैं तो सिर्फ सूखे वृक्षों की कटाई करें, क्योंकि हरे वृक्षों में जीवन पाया जाता है, यानी हरे वृक्ष जीवित रहते हैं। आप लोग क्या जानते हैं, पृथ्वी पर एक ऐसा जीव पाया जाता है जिसे काटने पर मनुष्य के रोने जैसी आवाज़ आती है। यदि आप उस वृक्ष के बारे में नहीं जानते हैं तो आइए हम आपको बताते हैं उस वृक्ष का क्या नाम है। उस वृक्ष का नाम मैड्रक है। मैड्रक एक ऐसा वृक्ष है जिसे के काटने पर मनुष्य के या बच्चों के जैसे रोने की आवाज़ आती है। यह वृक्ष अमेरिका में पाया जाता है। यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो हमारे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें।